बाबा अपना नाम बताएंगे? राम प्रवेश पुरी। जी जी। कहाँ से आए हैं? हम तो रहते हैं भूतनाथ रोड में। जी जी। लेकिन ओरिजिनल घर हुआ गोपालगंज। ओके, क्या क्या दिक्कत है आपको? हमको दिक्कत था कि कमर में यहाँ दर्द होता था जी। और ये वाला थोड़ा लेफ्ट शोल्डर पर जी जी। वो दर्द होता था। ओके। तो वैसे कुछ दवा वगैरह खाते थे लेकिन जी। बहुत महसूस अच्छा नहीं होता था। जी। लेकिन अभी जो आपने किया है इस पर काफी रिलीफ मिला हमको। जी जी। ये हमने अनुभव किया है। जी, तो दर्द वाले पेशेंट को आप क्या कहना चाहेंगे? दर्द वाले पेशेंट को कहना चाहेंगे कि दवा खाने से ज्यादा बेटर है कि एक बार ये क्यूरोपैथिक वाले में आकर के मिलना चाहिए और मिल करके अपनी बात रख करके और इनसे इलाज करवाना चाहिए। इससे फायदा ये होगा कि एक एंटीबायोटिक वगैरह दवा जो हम लोग ज्यादा खाते हैं उसका साइड इफेक्ट होता है और आपके पास देख रहे हैं कोई साइड इफेक्ट की बात नहीं है। आपने बॉडी को कैसे कैसे करके अपना एक्सरसाइज मोड में डाल करके इसको ठीक किया और बड़ा रिलीफ मिलने लगा। तो इसके लिए बहुत बहुत हम लोगों को कहेंगे कि आकर के अपना इस इलाज में लगना चाहिए। थैंक यू। धन्यवाद।